এবার আগরতলা রেলওয়ে স্টেশন থেকে প্রায় আট লক্ষ টাকা মাদক সহ গ্রেপ্তার ত্রিপুরা সহ পশ্চিমবঙ্গের দুই মহিলা মাদক পাচারকারী নেশা পাচারকারীরা এবার আগরতলা রেলওয়ে স্টেশন থেকে ট্রেনে করে বহির রাজ্যে নেশা পাচার করার জন্য মহিলাদের ব্যবহার করছে আবারও গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আগরতলা জিআরপি থানার পুলিশ এবং আগরতলা আরপিএফ মিলে দুজন মহিলা মাদক পাচারকারীকে গ্রেপ্তার করেছে আগরতলা রেলওয়ে স্টেশন থেকে ধৃত মহিলা নেশা পাচারকারীদের কাছ থেকে বাজেয়াপ্ত করা হয়েছে মোট আটটি প্যাকেটে মোড়ানো অবস্থায় দুটি ট্রলি ব্যাগের মধ্যে থাকা তেইশ কেজি ছশো গ্রাম অবৈধ শুকনো গাঁজা মিনাক্ষী দেবনাথ ওরফে মোনালি বয়স তিরিশ বাড়ি ত্রিপুরা দক্ষিণ জেলা শান্তির বাজারে সাবিনা বিবি বাড়ি পশ্চিমবঙ্গের জলপাইগুড়ি বক্তিনগর জনতা পাড়ায় স্যার कल रात को हमारा आगरतला रेल स्टेशन में एक जॉइंट ऑपरेशन हुआ है जिसमें आगरतला जी आर पी और आगरतला देखने किया है जिसमें दो लेडीज ट्रक पेडलर को डिटेन किया गया है जिसके पास से दो ट्रॉली बरामद हुआ है जिसमें तो द्राइगंज जाते आ, मतलब हर ट्रॉली में चार पैकेट करके तो आ, हम लोग काली मतलब ऑल फॉर्मेलिटीज मेंटेन करते हुए ए, उन लोगों के खिलाफ एक हमारा आगरतला जी आर पी एस में एक एन डी एस के दर्ज हुआ है जिसमें कुल मिला के जो वजन होता है गांजा का ये टोटल ट्वेंटी थ्री के जी छः सौ साठ ग्राम जो कुल मिला के तो कल ही हम लोगों ने उन लोगों के खिलाफ एक एन डी पी एस में केस लिया आगरतला जी आर पी एस में आज हम लोग उन लोगों को लाने कोर्ट में पेश कर रहे हैं विथ पुलिस रिमांड और हम लोग ये देख रहे हैं कि वो गांजा वो लोग कहाँ से लाया है और उसका जो डेस्टिनेशन क्या है फिर तो ये बताया कि वो एक्चुअली तो बिहार मतलब जाएंगे उसके बाद वहाँ से चेन्नई जाएंगे जहाँ पर उसका बहुत अच्छा रेट मिलता है जो उन लोगों ने बताया है तकरीबन एक किलो का लगभग तीस पैंतीस हज़ार तक के मिलता है तो अगर इसी हिसाब से हम लगा ले तो उसका जो वहाँ पर जो ब्लैक मार्केट वैल्यू होता है डिस्टिनेशन वैल्यू वो तकरीबन तो सात लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड के आसपास होता है तो ये दोनों ही मतलब हमारा एक है आगरतला त्रिपुरा से बिलोंग करता है और दूसरा जो है वेस्ट बंगाल से तो त्रिपुरा का जो है उनका नाम है श्रीमती मीनाक्षी देवना एल एस मनाली वो एक्चुअली सुभाष कॉलोनी जो शांति बाजार पी के दायरे में पड़ता है साउथ डिस्ट्रिक्ट वहाँ से बिलोंग करता है और दूसरा जो है श्रीमती साबीना बेबी जो जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है वेस्ट बंगाल तो वो लोग एक्चुअली रेल के द्वारा वो ये जो चीज़ें हैं वो बाहर ले जाने की कोशिश कर रहे थे

এই গাঁজাগুলি চেন্নাই শহরে পঁয়ত্রিশ হাজার টাকা কেজি দরে প্রায় সাত লক্ষ তিরানব্বই হাজার একশো টাকা বিক্রি হতে পারে বলে পুলিশ সূত্রে খবর ত্রিপুরা থেকে বিক্রম কর্মকারের রিপোর্ট জেলার বার্তা